بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من تبعهم باحسان الى يوم القيامه اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقه الموت وقال الله تبارك وتعالى في موضع اخر إذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام ناظرین عظام نوجوانان اسلام بزرگان دین و ملت اور پردہ نشین خواتین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے کہ آپ تمام حضرات بخیر و عافیت ہوں گے اللہ تبارک و تعالی آپ تمام حضرات کو اور مجھے بھی خیر و عافیت کے ساتھ امن و امان کے ساتھ عافیت کے ساتھ اور اسلام کی سربلندی کے ساتھ جینے کی توفیق نصیب فرمائے آمین عزیزان ملت میں تقریباً 10 دنوں سے آپ حضرات کی خدمت میں میں نے حاضری نہیں دی ہے اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ابھی کچھ دن قبل ہمارے ایک چھوٹے چچا جناب طیب صاحب مرحوم کا انتقال ہو گیا انا للہ و انا الیہ راجعون عزیزان گرامی بہت دنوں سے ہمارے چچا کی طبیعت علیل تھی ناساز تھی اور اپنی حیثیت کے مطابق اپنی طاقت کے مطابق ڈاکٹروں کے پاس آنا جانا اور ڈاکٹروں کی خدمت میں پہنچ کر دوائی وغیرہ علاج و معالجہ کا کام کرنا یہ کیا گیا لیکن شاید اللہ تبارک و تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور تھا یہ ساری تدبیریں بیکار گئی اور یہ ساری تدبیریں فیل ہوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی تدبیر کے سامنے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے کے سامنے قرآن مقدس میں 28 پارے میں سورۃ المنافقون کی آخری آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جب کسی بندے کے موت کا وقت قریب آ جاتا ہے تو چاہے دنیا کے سارے لوگ مل کر کے اسے بچانے کی کوشش کر لے دنیا کے سارے ڈاکٹر اطبا جمع ہو جائے اور اس کے علاج کے لیے اپنا تن من دھن سب کچھ لٹا دے اور ساری مشنریز کا استعمال کر لے اذا جاء اجلھا لا یستاخرون ساعہ ایک سیکنڈ بھی نہ وہ مقدم ہے نہ مؤخر ہے موت کا وقت قریب آنے کے بعد انسان کو اس دنیا چھوڑنا پڑتا ہے اور اپنی آنکھوں کو بند کرنا پڑتا ہے بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے چچا کے حق میں جتنے سالوں کی عمر مقدر کی تھی ہمارے چچا اتنے سال اس دنیا میں اپنی زندگی گزارے اور پھر ایک 2-4 سال کی بیماری کو جھیلنے کے بعد اور آخری دنوں میں اور آخری مہینوں میں بستر مرگ میں لیٹنے کے بعد ہمارے چچا اللہ تبارک و تعالیٰ کو پیارے ہو گئے ہیں تو ایک بہت بڑی وجہ یہ تھی کہ ایک ہمارے گھر میں گویا کہ گھر سے جنازہ نکل گیا جس سے فطری اعتبار سے بھی غم ہوتا ہے اور بہت ساری مصروفیات بھی رہتی ہیں جس کی وجہ سے میں آپ حضرات سے تقریباً 10 دن آپ سے دور رہا اور آپ سے رابطہ نہیں میرا ہو پایا پھر اس کے بعد ہمارے چچا کے انتقال کے بعد تجہیز و تکفین کے بعد خود میری طبیعت خراب ہو گئی اور ابھی بھی اس کا کچھ اثر ہے آپ حضرات دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جلد سے جلد مکمل شفا یابی نصیب فرمائے صحت عافیت کا معاملہ فرمائے بہرحال ناظرین کرام میں اس تعلق سے آپ تمام حضرات سے سب سے پہلے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آپ تمام حضرات میرے چچا کے لیے دعائیں کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے چچا کو کروٹ چین سکون راحت نصیب فرمائے ہمارے میرے چچا کے تمام
हसनात को शर्फ़ कबूलियत से नवाजे और आपके तमाम सैयाद को हसनात से मुबद्दल फरमाए और हम तमाम अहले खाना को और बिलखसूस हमारी जो चाची है और हमारी जो चचेरी बहनें हैं भाई हैं इनको अल्लाह तबारक व तआला सब्र जमील नसीब फरमाए और इसका बेहतरीन बदल अता फरमाए। अज़ीज़ नाज़रीन किराम सामईन इज़ाम, इस ताल्लुक़ से पहली दरख्वास्त तो आपसे मैंने दुआ की है, अब मैं इस ताल्लुक़ से दूसरी बात अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जब किसी भी घर में कोई मैयत का एक हादसा पेश आता है तो इस ताल्लुक़ से मैं कुछ बुनियादी बातें आप हजरात की खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि आप इस बात को अच्छी तरह समझ लें कि जब किसी इंसान के मौत का वक्त करीब आ जाता है तो उसकी रूह कैसे कब्ज़ की जाती है और मेरे चचा के साथ क्या हश्र हुआ और हमारे चचा की जब रूह कब्ज़ हुई है तो हमारे चचा को क्या कैफियत हुई है और हमारे चचा ने अपने जिस्म को किस तरह से हरकत दिया है। तो मैं क़ुरान पाक के हवाले से अहादीस मुबारका के हवाले से मौत किस तरह से रूह कब्ज़ की जाती है इसको बतला करके फिर मैं आपको ये बतलाऊँगा कि हमारे चचा जब इस दुनिया से रुखसत हो रहे थे, पर्दा फरमा रहे थे और रूह जब कब्ज़ हो रही थी तो हमारे चचा की क्या कैफियत थी। पहली बात तो ये समझ लें कि अक्सर व बेशतर ऐसा होता है कि रूह को अंगूठे से खींचना शुरू किया जाता है। इससे पहले एक बात मैं और आपको बता दूँ, ये हदीस का मफहूम है कि जब मलकुल मौत रूह कब्ज़ करने के लिए आता है तो रूह कब्ज़ होने से पहले उस इंसान के साथ जो वो दो फरिश्ते जिसको कुरान करीम में किरामन कातिबीन से याद किया गया है, ये दो फरिश्ते मलकुल मौत से गुफ्तगू करते हैं और कहते हैं कि दाउना अनुसनिया आला अखीना के ए मलकुल मौत फरिश्ता, हमें मोहलत दे कि हम अपने इस भाई की कुछ तारीफ करें या अपने इस भाई पर कुछ तबसरा करें, तबसरा और कमेंट करें, उन्हें इजाज़त मिलती है। तो अब ये दो फरिश्ते यानी किराबुल कादिमिन जिसको कुरान मुकद्दस में कहा गया है, ये दो फरिश्ते कहते हैं कि ये हमारा साथी था, हमारा भाई था और हमारा ये ऐसा साथी था ज़िंदगी भर का कि कभी ये हमसे जुदा नहीं हुआ। बीवी से जुदा हो जाता था, माँ बाप से जुदा हो जाता था, आला औलाद से जुदा हो जाता था, अज़ीज़ अक़ारिब से जुदा हो जाता था, रिश्तेदारों से जुदा हो जाता था, लेकिन उसके बावजूद हमसे कभी इसने जुदाईगी इख्तियार नहीं की, इतना ये करीबी साथी था हमारा। और आज ये जुदाईगी का वक्त करीब आ चुका है। उसके बाद वो तो फरिश्ते कहते हैं अगर वो बंदा मोमिन होता है, नेक साले होता है तो फरिश्ते कहते हैं कि हमारे भाई अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे साथ अच्छाई का मामला करे, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे साथ भलाई का मामला करे, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे साथ खैर खाई का मामला करे, जाओ अपने रब रहीम की तरफ, जाओ अपने रब करीम की तरफ। जब इस तरह का तबसरा ये दो फरिश्ते करते हैं तो मलकुल मौत इस तबसरा को सुनने के बाद, मलकुल मौत इस कमेंट को सुनने के बाद, मलकुल मौत फरिश्ता कहता है उखरुज अय्युहर रूह तय्यिब इलल जन्नत, उखरुज अय्युहर रूह तय्यिब इला रब्बी गैर गज़बान, ए पाक रूह, ए पाकीज़ा रूह, चलो अब अपने इस जिस्म से निकलकर उस रब्बे करीम की तरफ चलो, रब्बे रहीम की तरफ चलो जो तुम्हारे लिए बहुत कुछ जन्नत में तैयार करके रखा है। ए पाक रूह, तुम जो इस बदन में मुकय्यद थी अब चलो रब्बे करीम की तरफ। तो इस तरह से मलकुल मौत एक मोमिन बंदे की रूह को कब्ज़ करता है और एक सालेह बंदे के रूह को कब्ज़ करता है। और अगर खुदा ना खास्ता वो बंदा काफिर होता है,
फासिक फाजिर होता है तो मलकुल मौत फरिश्ता जैसे ही आता है तो वो दो फरिश्ते जिसको किरामन कातिबीन कुरान ने बयान किया है, ये दो फरिश्ते कहते हैं कि ए मलकुल मौत फरिश्ता हमें मोहलत दे कि हम इसके बारे में कुछ तबसरा करें, हमने 70 साल इसके साथ, हमने 80 साल इसके साथ वक्त गुजारा है, तो हमें इसके बारे में कुछ तबसरा करने का मौका और मोहलत दे। तो फिर इन्हें मोहलत दी जाती है, मौका दिया जाता है। तो अब ये दो फरिश्ते, चूँकि सामने वाला बंदा काफिर होता है, फासिक फाजिर होता है, तो ये दो फरिश्ते कमेंट करते हैं, यकीनन हम इसके साथी थे, ज़रूर इसके साथ रहने वाले थे, ज़रूर ज़िंदगी भर हमने इसके साथ अपना पूरा वक्त गुजारा, लेकिन इसने इतना गुनाह किया, इतना गुनाह का काम किया कि कभी हमें फुर्सत ही नहीं मिली इसके गुनाह को लिखने से कि हम अपने रब की तस्बीह बयान करके अपने लिए ग़िज़ा हासिल कर लें। जब ये तबसरा और ये कमेंट मलकुल मौत फरिश्ता सुनता है तो मलकुल मौत फरिश्ता उस मरने वाले शख्स से कहता है और उसकी रूह से कहता है, उखरुज अय्युह रूहुल खबीस इलन नार इला रब्बिन गज़बान, कि ए खबीस रूह, ए नापाक रूह, ए बदबूदार रूह, ए बदबख्त रूह, निकल और चल उस रब की तरफ जो रब तुझसे नाराज़ है, चल उस रब की तरफ जो रब तुझसे नाराज़ है, उस रब की तरफ चल जो रब कहार है, अजाब नाजिल करने वाला और अजाब देने वाला है। तो इस तरह से एक इंसान की रूह को फरिश्ता कब्ज़ करता है, और फिर जब फरिश्ता रूह को कब्ज़ कर लेता है, उसके रिश्तेदार, अब ये जब मुर्दा हो जाता है तो उसके रिश्तेदार उस पर रोते हैं, मातम करते हैं, रोना चिल्लाना होता है। और न जाने हमारे समाज में ऐसे ऐसे रस्म और रिवाज हैं जिनका न तस्किरा न सबूत न कहीं से कोई हवाला कुरान से, हदीस से, इजमाए उम्मत से और कयास से मिलता है। बहुत सारे रस्म और रिवाज होते हैं और इन तमाम रस्म और रिवाज का ख़त्म करना ये आपकी और मेरी जिम्मेदारी है। यहाँ पर रुककर मैं आपको बतलाऊं, जैसे ही मुझे घर से इस बात की इत्तला मिली कि चचा जान की तबीयत बहुत ज़्यादा नासाज है, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया है और सिर्फ सांस बाकी है, कलाम बोल चाल बंद है और देखना जिस्म का हरकत करना बंद है, हम पहुँचे हैं, पहुँचने के बाद देखते हैं कि सख्त तेज़ बुखार है और ज़बान बिल्कुल बंद है, सांस मुंह से ले रहे हैं, कोई आवाज़ नहीं, कोई बोल बाल नहीं, कोई जान पहचान नहीं। यहाँ पर मैं एक और बात बतलाऊँ कि हमारे समाज में ये बुराई है कि आखिर वक्त में जो भी रिश्तेदार देखने के लिए आते हैं, झांकुनी का आलम होता है, निज़ा का आलम होता है, सकरात का वक्त होता है, ऐसे वक्त में जब हमें ये महसूस होने लगे कि अब ये शायद बचने वाले नहीं हैं, ज़िंदगी से ये दूर हो रहे हैं, इस दुनिया से ये दूर हो रहे हैं, अब हमारी ज़िम्मेदारी ये है और इस्लाम का कानून ये है, इस्लाम का ज़ाब्ता और उसूल ये है कि ज़ोर से कलिमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द करें। लेकिन ऐसे वक्त में जो दूर दराज से रिश्तेदार आते हैं, वो आते ही कहते हैं कि आपने हमको पहचाना, हम कौन हैं, हम आपके बेटे हैं, हम आपके भाई हैं, हम आपके फला फला रिश्तेदार हैं, इसकी ज़रूरत ही नहीं है, अगर आप उनके हक़ में खैरख्वाह और बेहतर हैं आप कलीमे का विर्द करें, सूरह यासीन पढ़ें ताकि आसानी के साथ ईमान की हालत में वो बंदा रुखसत हो जाए। ये गलती करते हैं हम। बहरहाल हम जब पहुँचे तो चचा का यही आलम था, आंखें बिल्कुल बंद है, सख्त और तेज़ बुखार है, पूरा बदन बिल्कुल गर्म है, धीरे धीरे
पांव के अंगूठे की तरफ से बदन ठंडा होता जा रहा है। अगर सर पे हाथ रखते हैं, चचा के हाथ में हाथ रखते हैं, बदन के किसी हिस्से में हाथ रखते हैं, सीने में और पेट में हाथ रखते हैं, तो तेज बुखार है, बदन बिल्कुल गर्म है और धीरे धीरे अंगूठे की तरफ से जिस्म ठंडा होता चला आ रहा है। ये समझ लिया गया कि अब इनका आखिरी वक्त है। जैसे ही पूरा बदन ठंडा होगा इन ये अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे। फिर देखते ही देखते दो ढाई घंटे के अंदर अंदर वो जो अपने हाथ को हिला नहीं सकते थे, अपने जिस्म को हरकत नहीं दे सकते थे, जबान को हरकत नहीं दे सकते थे, एक दो बार अल्लाह अल्लाह कहा, उसके बाद उस आलम में जबकि ना उनको कुछ पता है, ना बदन को और जिस्म को, ना हाथ को हरकत दे सकते, यूं हाथ उन्होंने ऊपर किया और फिर इस तरह से हाथ को ज़मीन पर रखा और मुंह से कफ निकलने लगे, फिर आपका इंतकाल हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिर रोना चिल्लाना वगैरह रिश्तेदारों ने शुरू किया। तो इस तरह से हमारे चचा का इंतकाल हुआ। अब यहाँ पर जो रस्म और रिवाज है, और एक बात मैं और बतला दूं कि ये जो चचा हमारे बिल्कुल पड़े हुए हैं, जिस्म समझिए कि मुर्दा है, बस सिर्फ सांस बाकी है, पेट सांस लेने की वजह से ऊपर नीचे हो रहा है, वो ना देख सकते थे, ना बात कर सकते थे, ना उनको कोई होश व आवाज था। ऐसे वक्त में बार बार सूरह यासीन की तिलावत की गई ताकि आसानी के साथ रूह कब्ज़ हो जाए, और जो जितना ज़्यादा करीबी रिश्तेदार था वो उतना ही अल्लाह से यह दुआ करता था, अल्लाह आसानी के साथ अपने पास बुला ले, अल्लाह आसानी के साथ ईमान की हालत में अपने पास बुला ले। ये आलम तकरीबन एक दिन दो दिन ऐसा रहा, और इससे थोड़ा अच्छा और पूरे जिस्म के हरकत के साथ कभी उठ करके बैठना, ये तो तकरीबन एक महीने से जारी था। आखिरी दो दिनों में, एक दिनों में जिस्म को बिल्कुल छोड़ दिया उन्होंने, ज़बान बात करना तो तकरीबन 15 दिन पहले ही उनकी बोली बिल्कुल गायब और ख़त्म थी। तो इस तरह से इनका इंतकाल हुआ। अब फिर तजहीज़ व तकफीन का जो मसला हुआ, गुस्ल वगैरह देने के बाद जब आपके जनाजे को कंधे पर रखा गया, इस वाक़े को यहाँ पर रखें। अब जो मैं पिछली बात कर रहा था कि जब फरिश्ता किसी बंदे की रूह को कब्ज़ करता, अब यहाँ आइए कि जब फरिश्ता रूह को कब्ज़ करता है तो अमूमन ऐसा होता है कि वो अंगूठे की तरफ से रूह को खींचा जाता है और यहाँ पर लाकर के रूह को छोड़ दिया जाता है। छोड़ने के बाद ये बदन गोया के बेजिस्म हो गया। अब अगर बंदा नेक साले होता है तो उसे जन्नत, जन्नत के महल्लात वगैरह दिखलाए जाते हैं और फरिश्ता खूबसूरत शक्ल व सूरत में जाहिर होता है, और अगर बंदा बदबख्त काफिर होता है तो जहन्नम दिखाया जाता है और फरिश्ता बिल्कुल बद शक्ल डरावनी शक्ल में हाजिर होता है और यहाँ पर शैतान हमला भी करता है। फिर कुछ देर के बाद उमूमन ऐसा होता है कि आंखों की तरफ से गोया के फरिश्ता रूह लेकर के चला जाता है, और जहाँ से रूह लेकर के जिस तरफ से फरिश्ता जाता होता है वो बंदा उसकी तरफ देखता ही रह जाता है। इस तरह से उसकी मौत होती है। अब जब मौत हो जाती है, अगर बंदा नेक सालेह फरमा बरदार होता है, खुदा का इताअत करने वाला बंदा होता है, मोमिन बंदा होता है, तो ज़मीन का एक एक कोना और हिस्सा चीख कर, चिल्ला चिल्ला कर ये ऐलान करता है कि अल्लाह का बंदा, अल्लाह का नेक सालेह, अल्लाह का फरमा बरदार, अल्लाह का इताअत गुजार बंदा इंतकाल हो गया। माता अब्दुल्लाहिल मोमिन, अल्लाह तबारक व तआला का फरमा बरदार बंदे का इंतकाल हो गया, और ज़मीन और आसमान रोते हैं। अल्लाह तबारक व तआला उनसे सवाल करते हैं, मा युबकी कुमा, कि तुमने किस चीज़ पर मेरे बंदे के लिए रोने पर मजबूर किया, मा युबकी कुमा आला अब्दी, क्यों मेरे बंदे पर रोते हो। तो ये ज़मीन और आसमान गवाही देते हैं कि अल्लाह आपका ये बंदा इताअत करने वाला था, जहाँ से भी गुजरता इल्ला वो हुआ यस्कुरु, वो तेरा जिक्र करता था, अल्लाह का नाम बुलंद करता था,
जिस कोने से भी गुजरता था तेरा नाम लेकर के जाता था। आज वो बंदा इस दुनिया से जा रहा है, तेरा नाम लेने वाला इस दुनिया से पर्दा फरमा गया, जमीन और आसमान उसकी गवाही देते हैं। और फिर हदीस का मफहूम है, प्यारे आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब बंदे का इंतकाल हो जाता है तो जितनी जल्दी हो सके उसके तजहीज़ व तकफीन का काम करना चाहिए। जब कांधे पर जनाजा रखा जाता है तो वो जनाजा अपने कांधा उठाने वालों से ये कहता है, ए मुझे कांधे में लेने वाले, ए मुझे कब्र की तरफ ले जाने वाले। नेक साले बंदा होता है, असरिउनी असरिउनी, बंदा कहता है कि जल्दी मुझे अल्लाह के पास ले चलो, जल्दी मुझे जन्नत की तरफ ले चलो, जल्दी मुझे नाज़ व नेमत की तरफ ले चलो, जल्दी मुझे जन्नत के बागात की तरफ ले चलो। और अगर बंदा काफिर नाफरमान होता है, उसको दफन किया जाता है, तो वो कहता है इरजिउनी इरजिउनी, मुझे वापस ले चलो, मुझे वापस ले चलो। तो यहाँ से फुकाए किराम ने एक मसला बयान किया है कि जैसे ही मौत हो जाए तो मौत होने के बाद तजहीज़ और तकफीन का काम जितनी जल्दी हो सके करना चाहिए, क्योंकि अगर बंदा मोमिन है, नेक साले है और हम जल्दी करते हैं तो वो अल्लाह का गोया के मेहमान है, अल्लाह का दोस्त है, अल्लाह का दोस्त अल्लाह से मिलना चाह रहा है, और हम खामोखा देर करके लेट करके तजहीज़ और तकफीन का इंतज़ाम ताखिर से करते हैं, दूर दूर से आने वाले रिश्तेदारों का इंतज़ार करते हैं, जिसकी वजह से गोया के हम रुकावट बनते हैं बंदे को उसके रब से मिलने के लिए, हम रुकावट बनते हैं। अल्लाह ने उसके लिए इनाम नाज़ो नियामत की चीज़ों को तैयार किया है और हम रुकावट बन रहे हैं कि बंदे को उस नियामत से दूर कर रहे हैं और उस नियामत तक पहुंचने के लिए हम देरी का सबब बन रहे हैं। और अगर बंदा काफिर होता है, नाफरमान होता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए अजाब मुतय्यन करते हैं, तो जितनी जल्दी हो सके, अगर वो बंदा नाफरमान है, खुदा का नाफरमान है, काफिर है, भाई जब वो बंदा मबगूज है, काफिर है, नाफरमान है, अल्लाह की नाराज़गी उसके साथ है, तो इस बंदे को जितनी जल्दी हो सके अपने से दूर करो। इसलिए मौत के बाद तजहीज़ व तकफीन का काम जल्दी करना चाहिए। वो तमाम हजरात इस बात को अच्छी तरह याद कर लें और अपने जहन और दिमाग में इस बात को बिठा लें, अगर किसी बड़े मालदार रईस का इंतकाल हो जाता है, बड़े हाजी साहब का इंतकाल हो जाता है, कौन हाजी साहब, कौन रईस साहब, वो रईस जिसका एक बेटा लंदन में जॉब करता है, दूसरा बेटा अफ्रीका में जॉब करता है, तीसरा बेटा अमेरिका में जॉब करता है, अब यहाँ उसका हिंदुस्तान में इंतकाल होता है, तो हम क्या करते हैं, उसे बर्फ़ में एक दिन दो दिन रखते हैं। मेरा सवाल है उन मालदारों से, ऐसे हाजियों काजियों से मेरा सवाल है, आप बतलाइए क्या आप ये बर्दाश्त करेंगे कि आप अपने इस जिस्म को दो दिन बर्फ़ में बिल्कुल पैक करके रखें, क्या आप बर्दाश्त करेंगे कि उस ताबूत में अपने जिस्म को जो बिल्कुल ठंडा एसी कूल करने वाला हो, उस ताबूत के अंदर दो दिन अपने जिस्म को आप मुकय्यद करके रखें, क्या आप बर्दाश्त करेंगे, नहीं करेंगे ना। जब आप अपने लिए ये बर्दाश्त नहीं करते, जब आप अपने लिए इसको पसंद नहीं करते, तो क्या ख्याल है उस इंसान के बारे में जिसकी रूह उसके जिस्म से निकल गई, उसके इख्तियारात ख़त्म हो चुके, वो अपने जिस्म के इख्तियार का मालिक नहीं रहा, वो आपके हवाले हो गया, तो आपने उसे दो दिन तक बर्फ़ में रखा। जिसने कभी अपनी ज़िंदगी में ये गवारा नहीं किया कि उसके जिस्म को किसी बर्फ़ में बिल्कुल पैक करके रखा जाए, क्या ख्याल है आपका उन लोगों के बारे में जो अपने जिस्म पर अगर थोड़ा सा ब्लेड लग जाए और खून निकल आए, तड़प जाता था, उसकी मौत के बाद आप पोस्टमार्टम करते हैं उसका, उसके जिस्म को चीरते हैं, सीना को चाक करते हैं, सर को फोड़ते हैं, क्या ख्याल है आपका ऐसे लोगों के बारे में। इसलिए ये सारा का सारा काम करना हराम है। हाँ, अगर शरई मजबूरी है, उज्र है, तो मजबूरी में हर हलाल हराम जायज़ हो जाता, वो अलग मसला है। बहरहाल एक बेटा लंदन में है, अब उसका इंतज़ार हो रहा है, दो दिन उसके लिए, चार दिन इसके लिए, तब तक मयत की लाश को और डेड बॉडी को
बर्फ में रखा गया है, क्या उसको तकलीफ नहीं होती? कब्र में जब मुर्दे को उतारते हैं, इसका पूरा ख्याल रखते हैं कि इस पर एक मिट्टी का तिनका ना गिर जाए और मिट्टी का कोई ढेला ना गिर जाए। वहाँ आपने ख्याल रखा, यहाँ आपको क्या हो गया कि आपने बर्फ के ऊपर रखा, ठंडे में रखा। सोचने की बात है, गौर करने की ज़रूरत है। और किसी का कोई इंतज़ार नहीं करना चाहिए, शरई मजबूरी है, शरई उज्र है, उसका मसला बिल्कुल हर मसले में अलग है। इसलिए इंतकाल के बाद खबर आज के ज़माने में दुनिया के हर कोने में खबर का पहुंचाना बिल्कुल आसान है। खबर आपने पहुंचा दिया और आपके माहौल के अतबार से, वक्त और मौसम के अतबार से जो वक्त मुतय्यन हो, जो वक्त आपने तय किया है, और आपने तय का मतलब ये नहीं कि दो दिन के बाद फलां के इंतज़ार क्यों नहीं, दस इंतकाल के 10 घंटे तक, ताकि जितनी जल्दी हो सके सामान का इंतज़ाम कर सके तजहीज़ व तकफीन के लिए, जैसे इंतज़ाम हो नहलाया जाए, धोलाया जाए, कपड़ा पहनाया जाए, फिर कब्र के हवाले कर दिया जाए। ये करना चाहिए, लेकिन हम लोग ऐसा नहीं करते। बहरहाल मेरी तबीयत मुझे साथ नहीं दे रही है और अंदर से मुझे काफ़ी परेशानी है, बुखार है। आप तमाम हजरात दुआ करें अल्लाह तबारक व तआला सेहत अता फरमाए, आफियत अता फरमाए और हमारे चचा के दराजात को बुलंद फरमाए, पसमान दगान को सब्र जमील अता फरमाए। फिर इंशाल्लाह मैं किसी अगले दूसरे दिन और दूसरी नशित में तफसील के साथ मौत के ताल्लुक से और मौत का मंजर क्या होता है, माहौल में क्या रस्म व रिवाज राइज हैं, शरीयत का क्या ज़ाब्ता उसूल है, दफनाने का तरीक़ा क्या होता है, कफनाने का तरीक़ा क्या होता है, दफनाते वक्त क्या पढ़ना चाहिए, कब्र के पास खड़े होकर अजान पढ़ना कैसा है, और दुआएं वगैरह, ये सारा एक लंबी बहस है। मैं तफसील के साथ इंशाल्लाह वक्फे वक्फे से आप हजरात की खिदमत में ये सारा उनवान और ये सारी बातें रखूँगा। अल्लाह तबारक व तआला आपको भी और हमको भी जज़ाए खैर दे। अल्लाह तबारक व तआला मुझे सेहत आफियत अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला पूरी उम्मत मुस्लिमा को इस दुनिया में और बिलखुसूस हम मुसलमानों को हिंदुस्तान में इस्लाम की सरबुलंदी देखना नसीब फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।